बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अकाउंटिंग इक्वेशन का टॉपिक हमने शुरू किया हुआ है और अकाउंटिंग इक्वेशन कैसे डिज़ाइन होती है इसके बारे में आपने इससे पहले वीडियो लेक्चर में देखा, उसको समझा। अब अकाउंटिंग इक्वेशन करते हुए हमें जो क्वेश्चन में ट्रांजैक्शंस दी जाएंगी, डेफिनेटली उन ट्रांजैक्शंस को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी इससे पहले आपने इस किसी वीडियो लेक्चर में ट्रांजैक्शन को अंडरस्टैंड करना नहीं सीखा। तो ये वाला वीडियो लेक्चर जो है ये स्पेसिफ़िकली इस बात के लिए रखा गया है कि ताकि आप ट्रांजैक्शंस की वर्डिंग्स को अंडरस्टैंड कर सकें और पेपर में आने वाली ट्रांजैक्शंस को गौर कर सकें कि ये ट्रांजैक्शन जो है वो आपको किस नेचर की दी गई है और इसका ट्रीटमेंट कैसे होगा। तो इस लेक्चर के तवस्सल आपको ये पता चलेगा कि ट्रांजैक्शंस को कैसे अंडरस्टैंड किया जाता है। जैसा कि हमने इस लेक्चर से पहले भी एक वीडियो लेक्चर में ट्रांजैक्शंस का जिक्र किया था, जिसमें हमने बिज़नेस को डिफ़ाइन करते हुए ये कहा कि बिज़नेस को बिज़नेस बनाने वाली चीज़ ही ट्रांजैक्शंस हुआ करती हैं। ट्रांजैक्शन से मुराद हर वो मॉनेटरी इवेंट है, हर वो वाक़या जो जिसका ताल्लुक़ पैसे से रिलेटेड है, जो कि बिज़नेस की माली हालत को तब्दील करने की सलाहियत रखती हो। ऐसी तमाम तर स्टेटमेंट्स, ऐसे तमाम तर इवेंट्स ट्रांजैक्शंस कहलाते हैं। ये बात इससे पहले डिस्कस हो चुकी है। तो बिज़नेस में लातदाद ऐसे इवेंट्स जो हैं वो डेली बेसिस के ऊपर हो रहे होते हैं कि जिसमें बिज़नेस की माली हालत उस स्टेटमेंट के बाद, उस इवेंट के बाद तब्दील हो जाती है। ऐसी तमाम तर स्टेटमेंट्स ट्रांजैक्शंस कहलाती हैं। जब एक सेट ऑफ ट्रांजैक्शन स्टूडेंट के सामने आता है तो डेफिनेटली इससे पहले उसका कुछ एक्सपोजर इस किस्म का नहीं होता कि वो ट्रांजैक्शंस को बाय वर्ड्स अंडरस्टैंड कर सके। तो उसी की प्रैक्टिस के लिए, उसी को सिखाने और समझाने के लिए ये आज का लेक्चर स्पेसिफ़िकली डिज़ाइन किया गया है, ताकि वो कुछ ट्रांजैक्शंस को देख के अंडरस्टैंड करें और फिर अगर उन जैसी कोई स्टेटमेंट उनके सामने आए तो वो बहुत क्लियरली इस बात को जज कर सकें कि आया कि वो ट्रांजैक्शन है, नहीं है, या वो ट्रांजैक्शन की कौन सी टाइप है। तो स्टूडेंट, सबसे पहले आपने ट्रांजैक्शंस को सीखने के लिए, ट्रांजैक्शंस को समझने के लिए जिस बात पे फोकस करना है, जिस बात पे गौर करना है, वो सबसे पहले तो उसकी डेफिनेशन है कि ट्रांजैक्शन वो मॉनेटरी इवेंट्स हैं जो बिज़नेस की फ़ाइनेंशियल पोजीशन को चेंज कर देते हैं, बिज़नेस की माली हालत को तब्दील कर देते हैं। इनके होने से पहले बिज़नेस की फ़ाइनेंशियल पोजीशन की वैल्यू कुछ और होती है। इनके हो जाने के बाद बिज़नेस में डेफिनेटली कुछ फाइनेंशियल पोजीशन के हवाले से कुछ चेंजेस आ जाती हैं, जिसकी वजह से हम इन इवेंट्स को, इन मॉनेटरी इवेंट्स को ट्रांजैक्शन कह देते हैं। ट्रांजैक्शन के हवाले से बिज़नेस में जो ये डे टू डे लेन देन, ये कारोबारी डीलिंग्स, ये बिज़नेस डीलिंग्स चल रही हुई होती हैं, जिसमें बिज़नेस की फ़ाइनेंशियल पोजीशन तब्दील भी होती है और ये मॉनेटरी इवेंट्स भी होते हैं, उनकी कुछ टाइप्स हैं। तो अगर तो आप देखें कि बिज़नेस के अंदर कोई ऐसी ट्रांजैक्शन हो रही है कि जिसके अंदर कैश की इन्वॉल्वमेंट फौरी तौर के ऊपर है, यानी कि कैश या तो फौरी तौर के ऊपर दिया जा रहा है या कैश फौरी तौर के ऊपर लिया जा रहा है, पैसा, तो याद रखिएगा कि ऐसी हर वो ट्रांजैक्शन जिसके अंदर कैश फौरी तौर के ऊपर इन्वॉल्व हो, आया कि देने में या लेने में, तो ऐसी ट्रांजैक्शंस को हम कैश ट्रांजैक्शंस कहते हैं, यानी कि नकद ट्रांजैक्शन। इसके अलावा कुछ ऐसी ट्रांजैक्शंस हैं कि जिनमें आप फौरी तौर के ऊपर कैश का तबादला नहीं करते। अगर आपने माल ख़रीदा और आपने फौरी तौर पे पैसे देने की बजाय उनसे कुछ टाइम ले लिया और उनको फ्यूचर का कुछ पेमेंट का वादा कर लिया, तो ऐसी ट्रांजैक्शन, या आपने कोई माल बेचा और आपके कस्टमर ने आपसे कोई टाइम ले लिया और फ्यूचर की पेमेंट के लिए उसने आपसे कोई प्रॉमिस कर लिया, तो ऐसी ट्रांजैक्शन के जिसके अंदर आपका कैश फौरी तौर के ऊपर लिया दिया ना जा रहा हो, बल्कि फ्यूचर की किसी पेमेंट, फ्यूचर की किसी डेट का आपको पेमेंट का प्रॉमिस जो है वो उसमें हो रहा हो, तो ऐसी तमाम तर ट्रांजैक्शंस जो हैं वो क्रेडिट ट्रांजैक्शंस या उधार ट्रांजैक्शंस कहलाती हैं। तो सेकंड, आप देखेंगे कि नकद ट्रांजैक्शंस के बाद अगर आपके पास बिज़नेस में कोई ट्रांजैक्शन है कि जिसमें पैसा इन्वॉल्व फौरी तौर के ऊपर नहीं होता बल्कि फ्यूचर की किसी डेट के ऊपर पोस्टपोन कर दिया जाता है, दैट इज़ कॉल्ड क्रेडिट ट्रांजैक्शन। अब नकद और उधार ट्रांजैक्शन तो हम सब ने आमतौर पर यूजुअली अपनी लाइफ में भी देखी हुई होती हैं कि ये ट्रांजैक्शन रूटीन मैटर है, हम इनको समझते हैं। लेकिन कुछ ट्रांजैक्शन जो स्पेसिफिकली अकाउंटिंग में ही रहते हुए, इसको अकाउंटिंग पढ़ते हुए ये आपके माइंड में आएंगी और आप इनको सीखेंगे, समझेंगे, दैट आर कॉल्ड पेपर ट्रांजैक्शन। पेपर ट्रांजैक्शन है, बिज़नेस की फाइनेंशियल पोजीशन को वो चेंज भी कर चुकी है, लेकिन वो सिर्फ कागजी हद तक रह जाती है, मतलब सिर्फ लिखने की हद तक रह जाती है।
इसके लिए बहुत सी मिसालें दी जा सकती हैं, लाइक आपका कुछ लॉस हो गया, आपकी कोई चीज़ ज़ाया हो गई। अब जाहिर है कि आप उस नुकसान को अगर पूरा भी इवन कर दें तो वो जो नुकसान हुई हुई चीज़ है वो दोबारा रीजनरेट तो नहीं हो पाएगी, वो तो एज़ इट इज़ नुकसान बिज़नेस के अंदर एग्जिस्ट करेगा। तो आपके पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं होगा कि आप उस नुकसान को जस्ट पेपर में राइट डाउन कर लें, उसको लिख लें, उसको रिकॉर्ड कर लें। तो अगर ऐसी कोई ट्रांजैक्शन की जो सिर्फ पेपर की हद तक है, जिसको आपने सिर्फ लिखने की हद तक अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जगह दी है और उसका कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि उसको पूरा किया जाए या उसको मीट किया जाए या वो पूरा हो भी सकती हो, तो ऐसी तमाम तर ट्रांजैक्शन जो हैं वो पेपर ट्रांजैक्शन कहलाती हैं। इस क्लासिफिकेशन को आप एक दफ़ा ज़रा दोबारा अंडरस्टैंड करें कि अगर आपने कोई भी ट्रांजैक्शन की और उसमें फौरी तौर के ऊपर या तो कैश बिज़नेस में से चला गया या बिज़नेस में आ गया, दैट इज़ कॉल्ड कैश ट्रांजैक्शन। अगर आपने कोई ऐसी ट्रांजैक्शन की जिसमें आपने कैश को या फौरी तौर पे ना किया हो या फौरी तौर पे रिसीव ना किया हो, बल्कि फ्यूचर की किसी डेट पे आपने वो कैश का लेन देन करना हो, तो दैट इज़ कॉल्ड क्रेडिट ट्रांजैक्शन। तीसरे नंबर पे वो ट्रांजैक्शन के जो सिर्फ कागजी हद तक, किताबों की हद तक, लिखने की हद तक आपके बिजनेस में रहे, दैट इज़ कॉल्ड पेपर ट्रांजैक्शन। तो स्टूडेंट्स, इसके बाद दो ट्रांजैक्शन से रिलेटेड कुछ ऐसे टेक्निकल पॉइंट्स हैं, कुछ ऐसी सेंसिटिव से की डेफिनेशंस हैं जिसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा ज़रा टेक्निकली स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं कोशिश करूंगा कि आपके सामने कोई इजी से वर्ड्स रखूं ताकि आप उसको अंडरस्टैंड कर सकें। देखिए, अगर बिज़नेस में रहते हुए आपकी कोई ट्रांजैक्शन हो, यानी कि कुछ ऐसा मॉनेटरी इवेंट पेश आए कि जिससे बिज़नेस की फाइनेंशियल पोजीशन चेंज हो, लेकिन उस इवेंट में, उस चेंज में कोई बिज़नेस से बाहर का कोई शख्स इन्वॉल्व ना हो, वो विद इन द बिज़नेस रहते हुए एक ट्रांजैक्शन हो गई हो, तो याद रखिएगा कि ऐसी ट्रांजैक्शन को हम इंटरनल ट्रांजैक्शन कहते हैं। ऐसी ट्रांजैक्शन जो बिज़नेस के अंदर ही अंदर मुकम्मल हो गई हो, अंदरूनी तौर के ऊपर ही वो पूरी हो गई हो, दैट इज़ कॉल्ड इंटरनल ट्रांजैक्शन। इंटरनल ट्रांजैक्शंस की कुछ एग्जांपल्स, फॉर एग्जांपल आपने दुकान ओपन की और आपको नज़र आया कि कोई इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जो है वो बिजली की फ्लक्चुएशन से, इलेक्ट्रिसिटी की फ्लक्चुएशन से वो ख़त्म हो गया, ज़ाया हो गया। तो इसमें कोई बाहर का कोई शख्स इन्वॉल्व नहीं हुआ उसको पूरा करने के लिए, वो विद इन द बिज़नेस ही आपका नुकसान हो गया, दैट इज़ कॉल्ड इंटरनल ट्रांजैक्शन। इसी तरह से अगर बिज़नेस में कैपिटल इन्वेस्ट किया जाए बाय द ओनर ऑफ द बिज़नेस, तो चूँकि ओनर को भी हम कोई बाहर वाला शख्स तसव्वुर नहीं करते, मतलब वो एक सेपरेट एंटिटी कॉन्सेप्ट के तहत दो इंडिविजुअल उसकी हैसियत तो है, लेकिन चूँकि वो बिज़नेस का ओनर है, प्रोप्राइटर है, तो हम बिज़नेस के अंदर ही उसे एज्यूम करते हैं। तो अगर वो बिज़नेस के अंदर रहते हुए ही बिज़नेस में सरमायाकारी करता है अपने बिज़नेस में, तो हम इसको भी एक इंटरनल ट्रांजैक्शन। ड्राइंग्स, अगर वो अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए कुछ पैसा बिज़नेस में से निकाल के ले जाए, तो दैट इज़ कॉल्ड ड्राइंग्स, और ये भी एक इंटरनल ट्रांजैक्शन की ही एक एग्जांपल है। लाइकवाइज, अगर बिज़नेस अपनी ट्रांजैक्शन में किसी बाहर के बंदे को इन्वॉल्व करे, किसी बाहर की पार्टी को इन्वॉल्व करे जो आउटसाइड द बिज़नेस जो है वो उसके साथ अटैच हो, और उस ट्रांजैक्शन को मुकम्मल करने के लिए आउटसाइड द बिज़नेस किसी शख्स ने रोल प्ले किया हो, किसी पार्टी ने रोल प्ले किया हो, किसी इदारे ने रोल प्ले किया हो, तो दैट विल बी कॉल्ड एक्सटर्नल ट्रांजैक्शन, कि जिसमें आपको उस ट्रांजैक्शन को मुकम्मल करने के लिए किसी बाहर के किसी शख्स का जो है वो होना ज़रूरी हो, तो दैट इज़ कॉल्ड एक्सटर्नल ट्रांजैक्शन। बिज़नेस लातादाद एक्सटर्नल ट्रांजैक्शंस करता है ऑन डेली बेसिस। बिज़नेस ने अपने सप्लायर से माल ख़रीदना है, एक्सटर्नल ट्रांजैक्शन है, बाहर का बंदा है, सप्लायर है। बिज़नेस ने अपने कस्टमर्स को माल बेचना है, बाहर के लोग हैं, एक्सटर्नल ट्रांजैक्शन है। बिज़नेस ने लोन लेना है, अगर फॉर एग्जांपल थ्रू सम बैंक बाहर का एक इदारा है, दैट इज़ कॉल्ड एक्सटर्नल ट्रांजैक्शन, एग्जांपल है। तो ये सब एग्जांपल जो हैं वो इस ट्रांजैक्शंस के अंदर रहते हुए इनकी क्लासिफिकेशन की हैं। तो स्टूडेंट्स, हमारे सामने जो ये ट्रांजैक्शन का एक टॉपिक है, इसमें आपने जो चीज़ें याद रखनी है एज ए सीक्वेंस, कि ट्रांजैक्शन की डेफिनेशन आपको आनी चाहिए। अगर ट्रांजैक्शन की क्लासिफिकेशन की बात की जाए तो आपको इसमें जो दो क्लासिफिकेशन है, इंटरनल ट्रांजैक्शन और एक्सटर्नल ट्रांजैक्शन, इनका पता होना चाहिए। देन अगर वो इनकी काइंड्स की बात करें, इनकी कैटेगराइजेशन की बात करें कि ट्रांजैक्शन को कितने हिस्सों में कैटेगराइज किया जा सकता है, तो आपके पास कैश ट्रांजैक्शन, क्रेडिट ट्रांजैक्शन और पेपर ट्रांजैक्शन के 3 नाम सामने आएंगे, जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। इसी तरह से अगर हम इनकी एग्जांपल्स को डिस्कस करना चाहें, तो कुछ एग्जांपल्स मैंने इंटरनल ट्रांजैक्शन, एक्सटर्नल ट्रांजैक्शन, कैश, क्रेडिट और पेपर ट्रांजैक्शन से रिलेटेड जो है वो यहाँ पर आपके सामने लिखी हैं। इन ट्रांजैक्शंस को गौर करते हुए आप के माइंड में बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी आएंगी जो कि आप शायद ज़िंदगी में पहली दफ़ा सुन रहे हो,
क्योंकि ये बिज़नेस लैंग्वेज है अकाउंटिंग, इसमें ज़ाहिर है जो वर्ड्स यूज़ किए गए हुए होंगे वो ज़ाहिर है इंग्लिश यूज़ की हुई है, लेकिन वो जिस तरह से यूज़ की गई है, जिस अंदाज में इस्तेमाल की गई है, वो प्योरली एक बिज़नेस टर्मिनोलॉजी उसको यूज़ करते हुए बिज़नेस लैंग्वेज के तौर पे उसको इस्तेमाल किया है। तो आप कोशिश कीजिए कि जब आप इन ट्रांजैक्शंस को पढ़ रहे हों तो आप इनको वर्ड बाय वर्ड एज इट इज़ समझने की कोशिश कीजिए, ताकि नेक्स्ट टाइम जब कोई इस तरह की स्टेटमेंट आपके सामने आए तो फौरी तौर के ऊपर आपको ये अंदाज़ा हो सके कि आया कि ये बिज़नेस के लिए एक ट्रांजैक्शन होगी या नहीं होगी, और दूसरा वो इन ट्रांजैक्शन में से उसका ताल्लुक किस ट्रांजैक्शन के साथ होगा। पहली एग्जांपल में दोस्तों आपके सामने लिखा है बिजनेस स्टार्टेड विद कैश ₹1,00,000। इसको हम आम तौर पे ये इस तरह से समझ सकते हैं कि आपने बिज़नेस शुरू किया और आपने ₹1,00,000 एज ए सरमाया कैपिटल बीच में इन्वेस्टमेंट की, तो ये एक ट्रांजैक्शन हो गई। कैसे? हमने ये पढ़ा हुआ है कि बिज़नेस की फाइनेंशियल पोजीशन चेंज हो जाती है थ्रू सम ट्रांजैक्शन। तो देखिए, जब बिज़नेस शुरू हुआ तो बिज़नेस के पास ₹1,00,000 नहीं था, लेकिन बिज़नेस के मालिक ने उसको ₹1,00,000 एज ए कैपिटल उसमें इन्वेस्टमेंट की। तो अब बिज़नेस की माली हालत ज़ीरो से ₹1,00,000 तक चली गई, तो ये चेंज हो गई। तो इट मीन्स के बिज़नेस की इस ट्रांजैक्शन ने, इस इवेंट ने, इस मॉनेटरी इवेंट ने, इस स्टेटमेंट ने बिज़नेस की फाइनेंशियल पोजीशन को बदला, लिहाजा हम कह सकते हैं कि ये एक ट्रांजैक्शन है। सेकंड पे आप देखिए तो लिखा हुआ है कैश डिपॉजिटेड इनटू बैंक ₹50,000। आपने अपने किसी बैंक अकाउंट में, बिज़नेस के बैंक अकाउंट में ₹50,000 जमा करवा दिए। अगर बिज़नेस को शुरू किया जाए तो यहाँ पर इस ट्रांजैक्शन को वो कुछ इस तरह से भी लिख सकता है कि ओपनड अ बैंक अकाउंट एंड डिपॉजिटेड कैश ₹50,000 देयर इन। वहाँ पर उसने ₹50,000 जमा कर दिए। तो अब हमने गौर करना है कि क्या इस ₹50,000 के इस इवेंट से बिज़नेस की माली हालत बदलेगी या नहीं बदलेगी। तो स्टूडेंट्स आप देखें कि जब बिज़नेस के बैंक अकाउंट में ₹50,000 डिपॉजिट करवाए जाएंगे तो डेफिनेटली आपको बिज़नेस में से कैश निकालना पड़ेगा, पैसा, और वो पैसा आपको बिज़नेस के ही बैंक अकाउंट में जाके जमा करवा देना पड़ेगा। तो बिज़नेस की फाइनेंशियल पोजीशन इस तरह से तब्दील होगी कि उसका 50,000 कैश कम हो जाएगा और उसका 50,000 से बैंक, वो जो एक एसेट है उसके लिए, वो इंक्रीज़ हो जाएगा। तो एक तरफ से आपका एक एसेट जो है वो डिक्रीज़ हो रहा है, दूसरी तरफ से आपका कोई दूसरा एसेट बैंक के नाम से इंक्रीज़ हो रहा है। तो बिज़नेस की ये फाइनेंशियल पोजीशन का जो चेंज आ रहा है इस इवेंट की वजह से, तो हम इसको भी एक बिज़नेस की ट्रांजैक्शन कहेंगे। थर्ड पे लिखा हुआ अपॉइंटेड अ सेल्समैन ऑन ए सैलरी ऑफ ₹20,000 पर मंथ। अपॉइंटेड अ सेल्समैन, उर्दू तर्जुमा ये है इसका कि आपने एक सेलमैन रखा, भर्ती किया, उससे डिसाइड किया कि वो अपनी सर्विसेज बिज़नेस को देगा और आप उसको मंथ एंड के ऊपर ₹20,000 सैलरी देंगे। ठीक है। अब इस इवेंट में सबसे पहली बात कि आया कि ये मॉनेटरी इवेंट है, क्या उसको भर्ती करते वक्त आपकी जेब से कुछ पैसे निकले या सिर्फ बाय वर्ड्स ऑफ माउथ वो आपके यहाँ सिलेक्ट कर लिया गया या अपॉइंट कर लिया गया? डेफिनेटली वो बाय वर्ड्स ऑफ माउथ अपॉइंट कर लिया गया, रख लिया गया, आपकी जेब से ₹1 ना निकला। तो सबसे पहली बात कि ये कोई मॉनेटरी इवेंट नहीं है। सेकेंडली, क्या आपने उसको रखते ही ₹20,000 सैलरी दे दी? नहीं, क्योंकि जब वो अपनी सर्विसेज बिजनेस को देना शुरू करेगा, एक मंथ गुजारेगा, तब उसको ₹20,000 सैलरी दी जाएगी। तो इट मीन्स कि ये कोई मॉनेटरी इवेंट भी नहीं। फिर उसको रखने से, उसको भर्ती करने से, उसको अपॉइंट करने से कोई बिज़नेस के अंदर कोई फाइनेंशियल पोजीशन की चेंज भी नहीं आ रही। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो है ये बिज़नेस के लिए एक ट्रांजैक्शन नहीं है, क्योंकि ये मॉनेटरी इवेंट भी नहीं है और इससे बिज़नेस की फाइनेंशियल पोजीशन को भी कोई फ़र्क नहीं लग रहा, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि जस्ट वी आर अपॉइंटिंग अ सेल्समैन, अ पर्सन, जिससे हमने उसकी सेल्स की, उसकी एडवर्टाइजिंग और उसकी मार्केटिंग की सर्विसेज जो है वो लेनी है, जिससे हम उसको एक सैलरी भी देंगे, लेकिन जब देंगे मंथ एंड के ऊपर उस वक्त। अभी फ़िलहाल उसको रखने से बिज़नेस पे कोई फ़र्क नहीं आया फाइनेंशियली, माली हालत में, लिहाजा हम इसको कह सकते हैं कि हमारे लिए ये एक ट्रांजैक्शन नहीं है। तो अगर ये ट्रांजैक्शन नहीं है तो बिज़नेस में अकाउंटिंग भी इस स्टेटमेंट के ऊपर एक्टिवेट नहीं होगी, वो इसको रिकॉर्ड भी नहीं करेगी, इसको क्लासीफाई भी नहीं करेगी, समराइज़ भी नहीं करेगी, इंटरप्रिटेशन की तरफ भी नहीं लेके जाएगी, बिकॉज ये ट्रांजैक्शन ही नहीं है। तो बिज़नेस में जो भी कोई ट्रांजैक्शन होगी, अकाउंटिंग ने उस ट्रांजैक्शन को ही रिकॉर्ड, क्लासीफाई, समराइज़ और इंटरप्रेट करना होता है। उम्मीद है कि ये आपको बात एक समझ आई होगी इस छोटी सी स्टेटमेंट से। तो ऐसी ट्विस्टिंग स्टेटमेंट्स या कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट्स बाज़ पेपर में भी
लिख दी जाती हैं, जिसमें सिर्फ ये मतलब देखना होता है उन लोगों को, एग्जामिनर्स को, कि आया कि आपको ट्रांजैक्शन का भी पता है कि ट्रांजैक्शन कौन सी होती है और कौन सी नहीं होती, या आपने किसी भी तरीके से बस इसको सामने लिखी हुई देख के 20,000 रुपये की अमाउंट नज़र आ गई तो आपने धड़ाधड़ उसको ट्रीट कर लिया। ये सारी बातें। नाउ इन द वेरी नेक्स्ट स्टेटमेंट वो लिख रहा है कि सैलरी पेड टू द सेल्समैन ₹20,000। अब आपने एक्चुअली आफ्टर 1 मंथ उसको 20,000 रुपये की सैलरी पे कर दी, सैलरी पेड टू सेल्समैन पे कर दी। डेफिनेटली यहाँ पर अगर आप देखें तो 20,000 रुपये का एक मॉनेटरी इवेंट हुआ, बिजनेस से 20,000 रुपया कैश निकल गया, तो बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन जो है वो 20,000 रुपीज़ से डिक्रीज़ की तरफ आई। दैट इज़ अ ट्रांजैक्शन, सिंपल सी बात है। उसके आगे लिखा है सबमिटेड अ टेंडर फॉर गुड्स वर्थ ₹30,000। एक नई बात, यूजुअली स्टूडेंट्स को टेंडर के बारे में इतना नॉलेज नहीं होता इससे पहले। तो टेंडर किसे कहते हैं? सम टाइम ये होता है कि कुछ सप्लायर्स ने, कुछ लोगों ने अपना माल बेचने के लिए कोई अखबार में कोई एडवर्टाइजमेंट की होती है, जिसके थ्रू ये मांगी जाती हैं दरखास्तें कि अगर कोई विलिंग हो इनको ख़रीदने में तो वो आए, इनको इंस्पेक्ट करे और इनके जो बुनियादी पैसे हैं, जो टोकन मनी है, वो करे, ऑर्डर बुक करवाए, देन उनको उठाए और ले जाए। तो हमने ख्वाहिश का इजहार किया कि हमने ये टेंडर सिर्फ एप्लीकेशन की सूरत में भरा, अपनी ख्वाहिश का इजहार किया कि हम लोग ये 30,000 का माल विलिंग हैं बाई करने के लिए। देखिए, इसके अंदर सिर्फ आपने उनको एक दरख्वास्त पेश की है कि हम चाहते हैं कि हम आपका माल ये उठा लें, ख़रीद लें। इसमें कोई मॉनेटरी इवेंट नहीं है, कुछ जेब से पैसे नहीं निकले। आपने 20,000 रुपीज़ या 30,000 रुपीज़ का जो टेंडर भरा, एप्लीकेशन भरी, उसमें आपने 30,000 रुपीज़ दे नहीं दिए। तो लिहाजा ये चूँकि मॉनेटरी इवेंट नहीं है, बिज़नेस की कोई फाइनेंशियल पोजीशन को तब्दील करने वाला इवेंट नहीं, लिहाजा ये भी कोई ट्रांजैक्शन नहीं होगी। तो ये फिर एक ट्विस्टिंग स्टेटमेंट आई। 30,000 भी लिखा हुआ है, सबमिटेड भी लिखा हुआ है। मे बी आपके माइंड में ये चीज़ आए कि शायद ये एक ट्रांजैक्शन होगी, लेकिन जब आप इसके मतलब को समझने की कोशिश करेंगे तो आपको लगेगा कि हमने इसके अंदर कोई मॉनेटरी इवेंट, कोई फाइनेंशियल पोजीशन को चेंज करने वाला कोई ऐसा काम नहीं किया। रेंट पेड ऑफ द बिल्डिंग ₹10,000, बिल्डिंग का किराया अदा कर दिया। ज़ाहिर है आपने जब किराया पे कर दिया होगा, बिज़नेस की फाइनेंशियल पोजीशन डिक्रीज़ होगी कैश के हवाले से 10,000 रुपये से, ट्रांजैक्शन है। गुड्स परचेज फॉर कैश, आपने माल ख़रीदा, नकद ख़रीदा 15,000 रुपये में, कैश ट्रांजैक्शन है। गुड्स परचेज ऑन क्रेडिट ₹5,000, आपने माल ख़रीदा ऑन क्रेडिट, उधार ख़रीदा 5,000 रुपये से, ट्रांजैक्शन है और उधार ट्रांजैक्शन है, क्रेडिट ट्रांजैक्शन। देखिए यहाँ पर आपको ये भी थोड़ा सेंस मिलेगी कि अगर वो कैश ट्रांजैक्शन को लिखे तो गुड्स परचेज फॉर कैश लिख देता है, अगर वो क्रेडिट ट्रांजैक्शन को लिखते तो गुड्स परचेज ऑन क्रेडिट लिख देता है। तो ये भी एक डिफ्रेंशिएशन बीच में आपको नज़र आएगी कि कैश ट्रांजैक्शन को और क्रेडिट ट्रांजैक्शन को कैसे अलग-अलग करना है, नकद को और उधार को। लाइकवाइज गुड्स सोल्ड ₹30,000, 30,000 रुपये का माल बेच दिया। आम ख्याल ये जाता है माइंड में, जो फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी थिंकिंग डेवलप होगी कि हमने माल बेचा होगा और हमें 30,000 रुपये मिल गए होंगे। यहाँ पर देखें, उसने कोई वर्ड फॉर कैश का यूज़ नहीं किया, यहाँ पर उसने किसी बंदे का नाम भी इस्तेमाल नहीं किया। तो आपके माइंड ने एज ए ह्यूमन बींग आपको सबसे पहली बात ये रियलाइज़ करवाई होगी कि आप जब माल बेचते हैं आपको 30,000 रुपये मिल गए होंगे। तो ये भी एक कैश ट्रांजैक्शन को लिखने का एक तरीका है कि जिसमें कैश मेंशन नहीं किया गया, किसी बंदे का नाम भी मेंशन नहीं किया गया, जस्ट सीधा सीधी बात लिख दी, गुड्स सोल्ड ₹30,000 मीन कैश ट्रांजैक्शन। फर्दर गुड्स सोल्ड ऑन अकाउंट, ये एक डिफरेंट नेम के साथ उसने पहले ऑन क्रेडिट लिखा, अब उसने ऑन अकाउंट लिखा, टू मिस्टर आरिफ, और बंदे का नाम भी लिख दिया ₹20,000, लेकिन फॉर कैश का वर्ड यूज़ नहीं किया। तो ये ट्रांजैक्शन जो है वो एक क्रेडिट ट्रांजैक्शन है, उधार ट्रांजैक्शन है। आपने चीज़ें बेची हैं, ट्रांजैक्शन आपने की ऑन अकाउंट, किसी खाते के लिए। अकाउंट मीन खाता, जिसको हम अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कुछ इस तरह से मेंशन करते हैं कि या तो उस बंदे से पैसे लेने हैं या देने हैं, कोई खाता खोल दिया आपने। ऑन अकाउंट टू मिस्टर आरिफ, साथ उस बंदे का नाम भी मेंशन हो गया कि ये आरिफ नामी बंदा था जिसके साथ ये ट्रांजैक्शन हो रही है, और 20,000 रुपये की है। चूँकि फॉर कैश का वर्ड यहाँ यूज़ नहीं हुआ हुआ, तो हम यही एज्यूम करेंगे कि हमने जो चीज़ें बेची हैं, आरिफ को बेची हैं और अकाउंट बेची हैं, इसका मतलब है कि उधार बेची हैं। तो ऑन क्रेडिट का वर्ड यूज़ करे या ऑन अकाउंट का वर्ड यूज़ करे, तो ये सिमिलरली एक ही तरह से ये साइमल्टेनियसली यूज़ कर सकता है कि ऑन अकाउंट कह दे या ऑन क्रेडिट कर दे। मतलब यही है कि ये ट्रांजैक्शन आपकी क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। देखिए, इस सारी डिस्कशन के बाद जो अब ट्रांजैक्शन आएगी वो आपको मज़ीद एलैबोरेट करेगी कि आप कैसे किसी नकद और उधार ट्रांजैक्शन में फ़र्क कर सकते हैं।
आगे वो लिख रहा है गुड्स सोल्ड टू मिस्टर आरिफ। अगर वो बात यहीं तक ही रखता कि हमने चीज़ें बेच दी मिस्टर आरिफ को, तो ये एक क्रेडिट ट्रांजैक्शन बनती, क्योंकि हमने देखा कि फॉर कैश का वर्ड यूज़ ना करे, किसी बंदे का नाम भी इस्तेमाल ना करे, तो वो कैश ट्रांजैक्शन है। हमने देखा कि वो फॉर कैश का वर्ड यूज़ कर दे तो कैश ट्रांजैक्शन है। हमने देखा कि वो अगर ऑन अकाउंट या ऑन क्रेडिट का वर्ड यूज़ कर दे तो ये भी क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। लेकिन यहाँ पर वो एक बंदे का नाम यूज़ कर रहा है मिस्टर आरिफ के नाम के साथ, यहीं तक ही रखता बात को, तो हमने मिस्टर आरिफ के नाम से इसको क्रेडिट ट्रांजैक्शन लेना था। लेकिन उसने इस बंदे के नाम के साथ मेंशन कर दिया कि इट इज़ फॉर कैश ₹10,000। तो ये हमने 10,000 रुपये की गुड्स जो हैं वो बेची हैं आरिफ को, लेकिन बेची फॉर कैश है। तो यहाँ पर ये वाली ट्रांजैक्शन जो है वो कैश ट्रांजैक्शन बन जाएगी। ये कुछ एग्जांपल्स आपके सामने जस्ट रखी गई हैं और उनको ब्रीफ करने की कोशिश की गई है। डेफिनेटली अकाउंटिंग चूँकि एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, आपको ये एक जस्ट इग्नाइट करेगा ताकि आप थोड़ी मज़ीद प्रैक्टिस के लिए जब बुक्स वगैरह खोलें और उनमें दी गई ट्रांजैक्शंस को देखें, तो आप ये स्टेटमेंट्स को अपने माइंड में रख के वहाँ पर अप्लाई करेंगे जिस वक्त, तो आपको ये बातें वहाँ काम आएंगी। क्योंकि ये टोटलिटी में तो यहाँ पर कोई 100 के करीब ट्रांजैक्शंस को नहीं लिखा जा सकता, लेकिन ये क्रक्स है उन 100 ट्रांजैक्शंस का। मसलन अगर आप इनको बहुत अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर गए हुए होंगे, उम्मीद है अल्लाह ताला के फ़ज़ल से कि आपने इसको ज़रूर अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड किया होगा, इसको लर्न किया होगा, तो आप देखेंगे कि ऐसी ही स्टेटमेंट्स वहाँ पर लिखी हुई आपको नज़र आएंगी। कोई सी बुक आप जब मार्केट से परचेज़ करेंगे अकाउंटिंग के नॉलेज के लिए, अकाउंटिंग को पढ़ने के लिए, या जब आप किसी कोर्स में एनरोल्ड होते हैं, तो आपको डेफिनेटली कोर्स की बुक्स लगवाई जाती हैं। कोई सी भी बुक जब ओपन करेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर जब किसी ट्रांजैक्शन का जिक्र आएगा तो वो कुछ इस तरह के ही मिलते जुलते अल्फाज यूज़ होंगे। हमने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की है कैश और क्रेडिट ट्रांजैक्शन की, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने इसको बहुत ध्यान से गौर से सुना होगा, कैश और क्रेडिट ट्रांजैक्शंस के फ़र्क को। और नेक्स्ट टाइम अगर कभी कोई इस तरह की ट्रांजैक्शंस आएंगी, क्योंकि हमारा इससे अगला स्टेप इन्हीं ट्रांजैक्शंस में से चंद एक ट्रांजैक्शंस को अकाउंटिंग इक्वेशन पे रख कर अकाउंटिंग इक्वेशन को प्रूव करना है। तो मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि तब तक आप इन ट्रांजैक्शंस पर थोड़ा सा मज़ीद गौर करेंगे। ये लेक्चर्स आप बार बार सुनिएगा ताकि आपको ट्रांजैक्शंस का बहुत अच्छे तरीके से जो है वो अंदाज़ा हो सके। और आखिर पे फिर वही रिक्वेस्ट मैं आपसे करूँगा कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपको ये अंदाज़, ये तरीका, ये समझाने का स्टाइल अगर आपको समझ आता है, आप इसको पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, तो डेफ़िनेटली आप इसको ज़रूर शेयर कीजिए। ये आपकी तरफ से एक टोकन ऑफ अप्रिसिएशन होगा मेरे लिए। आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, जो कि इंशाल्लाह फ्यूचर में आपको और बहुत से लेक्चर्स के मिलने का बायस बनेगा, ना सिर्फ अकाउंटिंग बल्कि इंशाल्लाह ताला डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर, जिसमें आपकी दीनी टॉपिक्स, दुनियावी टॉपिक्स, आपके साइंस के टॉपिक्स, आपके कॉमर्स के टॉपिक्स अकाउंटिंग से रिलेटेड, और इस तरह के बहुत से आपके इंग्लिश के टॉपिक्स, आपकी स्पोकन इंग्लिश के टॉपिक्स और एंट्री टेस्ट की बहुत ज़्यादा एक वसी इंशाल्लाह ताला इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको ये सारे लेक्चर्स जो हैं वो मिलेंगे। तो इन सब के लिए बहुत ज़रूरी होगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दिल से लाइक कीजिए, आप अपने लिए, मेरे लिए दुआ कीजिए, इस चैनल के लिए दुआ कीजिए अल्लाह ताला से। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको और हमें सबको मिलकर इस दुनिया और आखिरत में दोनों में कामयाबी अता फरमाए। इसके साथ ही बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, आपके वक्त का। थैंक्स फॉर वॉचिंग।